हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं सेल्फ लव के ऊपर। फिर से देखिए, सेल्फ लव क्या, सेल्फ लव बहुत बता रही हूँ मैं, सेल्फ लव, बट मैं आपको बता दूँ कि सेल्फ लव को ना एक इस तरीके से मत लीजिए कि भाई मैं अपने आप में जब सेल्फ लव करूँगी तो ही यूनिवर्स मेरी विशेज को पूरा करेंगे और तो ही मैं एक पावर ऑफ मैग्नेट बनूँगी, है ना, तभी मैं एक आकर्षण का केंद्र बनूंगी और तभी लोग मुझसे अट्रैक्ट होंगे। अगर आपके माइंड में कहीं ना कहीं ये चीज़ है तो भी थोड़ी मोड़ी नेगेटिविटी आप अंदर लिए हुए हो, एक लालच छुपा है अंदर, है ना। ये जो लालच है ये कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस क्रिएट करता है आपके सेल्फ लव में, आपकी चीज़ों को मैनिफेस्ट होने में। सेल्फ लव का रियल मतलब होता है कि चाहे कुछ भी होता रहे, आपको किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप अपने आप में जीते हैं, अपने आप से प्रेम करते हैं, अपने आप में आप बस बिंदास रहते हैं, आसपास कुछ भी होता रहे आपकी उन चीज़ों का आपके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ये होता है सेल्फ लव। बिल्कुल बिंदास लाइफ आप जीते हैं, ज़्यादा दुख का, ज़्यादा दर्द का, तकलीफ़ का, ज़्यादा खुशी का आपके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो होता है सेल्फ लव। तब चीज़ें आपकी तरफ भाग भाग कर आती हैं, तब चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट होती हैं। आप सेल्फ लव में अपने जीवन को जीना ही शुरू कर देते हैं, विश आए या ना आए आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब आप इस तरीके से जीना शुरू करते हैं, ऑलवेज़ आप हैप्पी रहना शुरू करते हैं, नेगेटिविटी आती है तो आप उसको दूर से ही टाटा बाय बाय बोल देते हैं, अपने आप को एकदम हैप्पी फील करा के रहते हैं, वो होता है सेल्फ लव। तो ये जो सेल्फ लव होता है बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। जब आप इस तरीके का सेल्फ लव करते हैं ना अपने आप से, ऑलवेज़ हैप्पी रहते हैं, हमेशा खुश रहते हैं कि नहीं नहीं अगर मैं नेगेटिव हो गई तो ये मेरे लिए डेंजर है। मतलब नेगेटिव क्या होती है, नेगेटिविटी, इस तरीके से जब आप अपने आप से बात करते हैं ना, वो रियल सेल्फ लव होता है। और फिर देखिए आप कितने पावरफुल मैग्नेट बनते हैं हर चीज़ में। इस तरीके का सेल्फ लव करते हैं ना तब आपकी विशेज बहुत फास्ट पावरफुल्ली डन हो जाती हैं, आपकी विशेज बहुत तगड़े वाले तरीके से मैनिफेस्ट हो जाती हैं। तो इस तरीके से अपने आप से सेल्फ लव करिए, इस तरीके से अपने आप से प्यार करिए। थैंक फॉर वॉचिंग, बाय बाय।